अंकित भाई एक नंबर एक बढ़िया सा भजन सुना दो जो मन प्रसन्न हो जाए, आत्मा प्रसन्न हो जाए भैया। हमारे पता चले मतलब हमारे पेपरई में भी कोई स्टार है। कोई देसी तर्ज पे सुना दो, कोई मज़ा आ जाना चाहिए। हाँ थोड़ी लाउडली आवाज़ में, थोड़ी तेज आवाज़ में। न जाने कौन से गुण पर दया निधि रिझ जाते हैं। न जाने कौन से गुण पर दया निधि रिझ जाते हैं। दया निधि रिझ जाते हैं, कृपा के निधि रिझ जाते हैं। न जाने कौन से गुण पर दया निधि रिझ जाते। बहुत खूब अंकित भाई, मजा बना दिया, आनंद आ गया। टॉप टॉप टॉप। बहुत गुड।